अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? ठीक हो ना हो? तो आज का लोग कहते हैं शुरू। दोस्तों नीचे डंडा पड़ा था यार, इसके ऊपर बच गया। इंटरी मेरी जो थी वो ख़राब हो गई है। बाकी दोस्तों गुड न्यूज़ सुनाता हूँ और आपको एक बैड न्यूज़ सुनाता हूँ। गुड न्यूज़ तो ये है कि मेरी जो सी प्यारी प्यारी सी ये पता नहीं क्या कहते हैं, तो इन्होंने बेबी कह दिया यार, आज सारा कुछ गलत हो रहा है। इन्होंने एग निकाल दिया, ठीक है, देख लें, 2 नहीं 3 नहीं 4 कट्ठे 4 एग निकाले हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बाकी यार इसका जो सा इसका साथी लेकर आना है मैंने, वाइट वाली का एक, और इसका एक साथी लेकर आना है, ठीक है, और वो साथी पूरे हैं, और इसका भी अब साथी लेकर आएंगे। ये है बैड न्यूज़ के जो सा हमारी बजी थी ना, ये देख लें जी, होए होए होए, ये बेचारी फोत हो चुकी है, ठीक है, अब ये दुनिया में नहीं रही है, ठीक है ना दोस्तों। देखना कितनी प्यारी थी यार। अब इसके ऊपर ना वो कीड़ी आई हुई है, इसलिए मैं उठा नहीं रहा, क्योंकि यार ये बीमारी है। अब इसे ना बाहर ले जाते हैं बाहर। ओए कीड़ी निकल, नीचे निकल। कीड़ी नहीं निकल यार, तो बहुत सैड न्यूज़ है यार ये मेरे लिए। तो बाकी इनके लिए मैं जल्दी जल्दी आगे लेकर आ रहा हूँ। तो ये बेचारे बाहर आगे भी इसने बच्चा निकाला था, क्या पता अब ये बच्चे फिर निकाल दिए बड़ी। हाँ मैयम, ये मर गई अब, ये नहीं नहीं नहीं, ये गंदा है, ये उससे क्या कहते हैं जरासीम है, इसलिए फिर बच्चों को नहीं पकड़ना चाहिए। तो ये बस अब हम दफनाते हैं, ठीक है दोस्तों, फिर आपको मैं मिलता हूँ। विनी जरासीम है, नहीं नहीं दोस्तों, ये कहते मुझे दे, मैंने कहा नहीं नहीं, इन्हें डाल देखना कीड़ियाँ भी इसके ऊपर से नीचे गिर रही हैं यार। बहुत सैड न्यूज़ है यार, क्या बताऊँ आप लोगों को मैं यार। दोस्तों मैंने दफना के ऊपर आ गई, इंशाल्लाह कल हमने ये काम करना है, इनके अंदर जो जो से प्यार प्यार से हाउस है वो लगाऊंगा कल। तो आज मैं यार एक काम कर रहा था, ये डंडे शंडे इसलिए पड़े हुए हैं कि मैं ऊपर देखे ऊपर झंडा लगा रहा था। पिछली बार मैंने आप लोगों को दिखाया था, इस बार मैंने नहीं दिखाया। मैंने कहा ये दिखाने वाली चीज़ है क्या? दिखाने वाली चीज़ है तो है, पर यार कोई कोई लोग पसंद करते हैं, कोई बाहर के मुल्क वाले वो पसंद नहीं करते, तो इसलिए मैंने ये चीज़ नहीं दिखाई, ठीक है ना दोस्तों। तो बस यार तो यार लाइक सब्सक्राइब मस्त कर दिया करो यार। बाकी ना ये देखें जी, ये देखें प्यारे प्यारे से मेरे जानवर, ठीक है। एंड में एग ज़्यादा सारे पड़े हैं, वो भी दिखाता हूँ, ठीक है। और ये देखें मुर्गियाँ शुर्गियाँ, ये हमारे पीको का आगे, और ये आगे इनके जो से दुआएं ये प्लस्तर करनी है, तो फिर इंशाल्लाह इनके ऊपर हम रंग कलर करेंगे। और ये जो सा ब्लैक है इसे हम भी रेड कर देंगे, और जो से अंदर दीवारें होंगी उन्हें भी रेड करके प्यारा सा माहौल बनाएंगे यार, ठीक है ना। तो ये जो सा गंद है ये सारा का सारा हम उठा देंगे। देखना मैं क्या कर रही हो, फिर रात काले कर लिए, इसकी मम्मा फिर मार डांटती है यार फिर इससे यार, तो इसलिए फिर हम इसे लेकर जाते हैं नीचे। तो बस इसे मैं नीचे छोड़ के आता हूँ, फिर आपको मिलता हूँ आकर, ठीक है ना दोस्तों। तो मेरे भी ना हाथ रेड हुए हैं, वो लगाया था ना झंडा इसी वजह से, तो हाथ भी हम वॉश करके फिर आते ऊपर। तो दोस्तों उस दिन जो हमारी बजी से मर गई थी ना, तो यार उसके बाद फिर मैंने व्लॉग नहीं बनाया, फिर मैं ना भूल गया था व्लॉग बनाने ही। तो यार क्या बताऊँ यार, व्लॉग अब मुझसे नहीं बनते हैं। तो इंशाल्लाह मैंने सोचा यार कि अब ना भी व्यूज़ आएंगे ना कुछ भी नहीं आएंगे, फिर भी व्लॉग बनाने हैं यार, कामयाबी तो करनी है यार, कामयाब इंशाल्लाह कामयाब होना है मेरे यूट्यूब पे। मैं भी आ गया आज आपकी मिनी जू में। हाँ अब्दुल्ला भाई, मिनी जू देखो कितना छोटा सा मिनी जू हो गया यार मेरा ना। और सभी यहाँ ले आए आप। हाँ ये मैं चीज़ें ले आया यार, ये वाली। और सभी इतने अंडे यार। ओ हाँ, ओ इतने सारे अंडे तोड़े भी हुए हैं इन्होंने, बैठे भी हुए अंडे के ऊपर, देखना। अरे भाई खेलते हैं अंडों के साथ, ये अंडे वैसे ज़ाया हो रहे हैं, बस एक दो अंडे, वो भी पड़ा हुआ अंडा। हाँ इन्होंने दिया ना, रहने तो इसका भी पड़े रहने तो यार। ये ख़राब बैग गए, ये वाले सही है कि नहीं है यार, ये ख़राब बैग गए। तो बस आज हमने दोस्तों अपने कबूतर नहीं उड़ाने यार, देखेंगे ये उड़ गए तो उड़ गए, बच गए तो बच गए। खोल के दूल्हा भाई, आज इन्हें कामयाब करेंगे हम, आज इन्हें खोल के उड़ाएंगे, आज इन्हें हम कोई भी कट नहीं है, सारे सर के सारे हैं यार। आज हम अपने प्यारे से कबूतर उड़ा के चेक करेंगे लगते हैं कि नहीं लगते हैं, घर में हमारे लगे हैं कि नहीं लगे, कि इन्होंने दाना जो सा वो ज़ाया कर दिया यार। आज देखेंगे हम। तो आज हम सारे के सारे अपने जानवर खोल रहे हैं, ठीक है ना। इससे भी खोल दिया, मोनों को नहीं खोलना, बस इन्हें नहीं खोलना, अच्छा ये भाग जाते हैं, ये गंदे बच्चे हैं इसलिए। कबूतर भी खोल दिया आज हमने। अब्दुल्ला भाई वो चिट्टा उड़ जाएगा जो सा हमने पकड़ा था यार, वो ना उड़े, जो सा हम लेकर आए थे यार, वो वाइट वाला वो पड़ा। ला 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 इसका, हाँ इसका कलर ही उड़ गया यार। वो देखना, वो देखना, डर देख के खुश हो रहा है वो भी यार, वो भी देख के खुश हो रहा है।
कबूतर नहीं आ रहा भाई। कबूतर एक भी नहीं बाहर आ रहा यार। अब मैं पता नहीं जाऊँ क्या उधर करें यार, पकड़ के। इसका हम क्या करें यार कब। अंदर चल जा, अंदर चल जा अंदर। वाइट वाले को ना उड़ा, बाकी सबको उड़ा दे, बड़े को छोटे को सबको उड़ा दे। वाइट वाला नहीं उड़ाना, उड़ गया उड़ गए। बस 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 बहुत है, दो ही आज के लिए, दो ही बहुत है। ओके वो गए, वो गए, नहीं गए नहीं गए नहीं गए, इधर आ गए, ये आ गए। अब्दुल्ला भाई लग गए हमारे, लग गए बस। काले वाले को बिठाओ, काले वाले को भी, वाइट को बिठाओ। वो भी आ गए, वो भी कबूतर 3 आ गए। किसी के हमारे किधर गए? अच्छा वो उड़े। दोस्तों आज हम अपने कबूतर ना उड़ाएंगे सारे के सारे आज। ऐसे ना छोटे भाई, ऐसे ना छोटे भाई। मुर्गियाँ शुर्गियाँ सारी हमने खोल दी, आज इंजॉय कर रहे हैं ये भी। तो मैं सोच रहा हूँ यार कि आप लोगों ने मुझे बताना है कि खरगोश जो होते हैं रैबिट वो लेकर आऊँ या ना लेकर आऊँ। रैबिट का हाउस भी ना मैं एंड वाले हाउस के अंदर बनाऊंगा, उनका हाउस ना एंड वाले में बतकों के साथ ही रैबिट का हाउस बनाऊंगा मैं। ओ यार नहीं उठते रहने तो, ये बैठे रहने तो नहीं यार, अब्दुल्ला भाई ने बैठे रहने तो कुछ नहीं होता। बस उन्हें रहने तो, वो लगे नहीं हुए यार, वो हमारे ना वो ब्लैक वाला लगा हुआ, दूसरा नहीं लगा हुआ। दो इन्होंने एग देना, नहीं नहीं वाइट वाले ने एग देना, उसे ना छेड़ो बस। वो है यार, वो देख ला। ओए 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 पागल पागल हो गए क्या? पीछे हो जो। अब्दुल्ला भाई ना उड़ाओ यार, मैंने मना भी किया ना उड़ाओ। इन्हें अभी उड़ना नहीं आता यार, इन्हें अभी अब नए अभी नए है ना, नए इनके पास अभी खुले हैं ना, क्योंकि मैं नए उड़ाए हैं ना, तो इसलिए। तो अब दोस्तों हम ना अब हमारे जो से कबूतर है बस ऐसे मत, तो जब भी दिल करेगा ना इन्हें उड़ा दे करेगा, जब भी हमें हमारा दिल करेगा ना। तो ये सब के सब अपना अपना एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। जानवर अब इन्हें देता हूँ मैं पानी, तो पानी ने जल्दी जल्दी पिलाते हैं क्योंकि बहुत प्यासे हैं, गर्मी बहुत होती है।